नमस्कार, सुप्रभात। आज का वीडियो ऐसे भाई बहन को समर्पित है जिनको थायराइड की वजह से मोटापा है और सोते समय बहुत लंबे खर्राटे ले रहे हैं। वो स्वयं तो सो रहे हैं लेकिन पड़ोसी तक को डिस्टर्ब कर रहे हैं, नहीं सोने दे रहे हैं। और इसके साथ ही साथ जिनको थायराइड इम्बैलेंस होने के कारण उच्च रक्तचाप है, गले की समस्या है, जैसे फारेंजाइटिस, टॉन्सिलाइटिस या बार बार गले में खराश होना या आवाज का बैठना जैसी समस्या जिनको है, तो उनके लिए आज योगा एंड एजुकेशन चैनल पर मैं अनिल पांडे लेकर आया हूं उज्जाई प्राणायाम। मात्र एक प्राणायाम 5 से 10 बार सुबह सुबह खाली पेट प्रतिदिन करने से आपकी जो थायराइड है, थायराइड आपका जो गले की एक ग्रंथि है, ये इम्बैलेंस है, ये बैलेंस हो जाएगी। देखिए, हम आपको ये भी बताते चलें कि ये जो थायराइड ग्रंथि है गले की हमारी, ये एक निश्चित अनुपात में थायरॉक्सिन नामक हार्मोन्स स्रावित करती है, जिससे हम पूरी तरह से फिट रहते हैं। लेकिन जब इसके कार्यों में अनियमितता आ जाती है तो ये खास करके 2 तरह की परेशानियां पैदा करती है। और वो परेशानी है कि या तो हम ओवरवेट हो जाते हैं या अंडरवेट हो जाते हैं। इसकी न्यूनता भी हमें परेशान करती है और इसकी अधिकता भी हमें परेशान करती है। तो ये एक सर्टेन रेशियो में हमारी थायरॉक्सिन नामक हार्मोन्स सीक्रेट करे बराबर, जिससे हम मोटापा, गले की समस्या, स्नोरिंग और उच्च रक्तचाप जैसी कई समस्याओं से सुरक्षित रहें। इसके लिए आज मैं आपके लिए एक बहुत ही खास प्राणायाम लेकर आया हूं, जिसका नाम है उज्जाई प्राणायाम। तो आइए हम देखते हैं। उज्जाई प्राणायाम करने के लिए सुबह सुबह खाली पेट, अगर आप किसी आसन में, पद्मासन, सिद्धासन या वज्रासन, किसी भी आसन में आप नहीं बैठ सकते हैं तो घबराने की कोई बात नहीं है। आप इस क्रॉस लेग पोजीशन यानी कि पालथी मारकर इस तरह बैठ सकते हैं। और बस ध्यान ये रखना होता है कि ये हमारी जो बैकबोन है ये सीधी होनी चाहिए, स्ट्रेट होनी चाहिए। और हम आराम से बैठकर सुबह सुबह खाली पेट करेंगे उज्जाई प्राणायाम। उज्जाई प्राणायाम में हम गले को थोड़ा सा संकुचित करते हुए अंदर सांस भरते हैं, यानी कि इनहेल करते हैं, और उससे थोड़ा सा आवाज निकलती है। और वो जो आवाज होती है, कंपन होती है, वो हमारे थायराइड नामक ग्रंथि से टकराती है, जो थायराइड को बैलेंस करने में बहुत मदद करती है। तो आइए देखते हैं हम कैसे करना है उज्जाई प्राणायाम। ध्यान देना।
जालंधर बंध लगाएंगे, 10 से 30 सेकंड के लिए होल्ड करेंगे। बंध हटाते हुए सांस बाहर छोड़ देंगे इस तरह। जिसको बार बार गले की समस्या आती है, सर्दी जुकाम, नजला होता है, या ये उज्जाई प्राणायाम ऐसे बच्चों के लिए बहुत ही लाभदायक है जो तुतलाते हैं। एक बार फिर से देखें उज्जाई प्राणायाम। और एक्सहेल करने के लिए आप चाहें तो दायां नोस्ट्रिल बंद करके बाईं से एक्सहेल करें। इस तरह दोनों तरह से आप कर सकते हैं। और उज्जाई प्राणायाम जिस दिन से आप करना प्रारंभ करेंगे उसी दिन से आपको लाभ दिखना प्रारंभ हो जाएगा। बस जरूरत इस बात की है कि इसको नियम से किया जाए और सुबह सुबह किया जाए, खाली पेट किया जाए और प्रसन्नता के साथ किया जाए, पूरी भावपूर्णता के साथ किया जाए तो यह प्राणायाम थायराइड ग्रंथि को स्वस्थ रखने में बहुत ही लाभदायक है। अगर चैनल पर आप नए हैं तो योगा एंड एजुकेशन चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर करना न भूलें। नमस्कार, सुप्रभात।